नाग नागिन का प्रेम और सपेरे से बदला। सुबह का शांत जंगल, हल्की धूप, पेड़ों के बीच एक सुंदर नाग और नागिन पास पास बैठे हुए। नाग धीरे से बोला, नागिन, इस जंगल में अगर कोई मेरी सांसों से भी ज्यादा जरूरी है तो वो तुम हो। नागिन मुस्कुराकर बोली, और मेरे लिए तुम ही मेरी पूरी दुनिया हो। दोनों हर दिन उसी पुराने पीपल के पेड़ के नीचे मिलते थे। उनका प्रेम शांत था, सच्चा था, किसी दिखावे के बिना। जंगल के किनारे एक लालची सपेरा, कंधे पर टोकरी, आंखों में सपेरा खुद से बड़बड़ाया, अगर वो नाग मिल गया तो आज किस्मत बदल जाएगी। उसे किसी के प्रेम से कोई मतलब नहीं था। उसे सिर्फ धन चाहिए था। पीपल के पेड़ के पास अकेला नाग, दूर से छुपा हुआ सपेरा। नाग मन ही मन बोला, आज नागिन क्यों नहीं आई? तभी अचानक झाड़ियों से आवाज आई। सपेरा धीरे धीरे आगे बढ़ा। नाग सतर्क हो गया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। नाग की आंखें नम हो गईं और जंगल अचानक बहुत खामोश हो गया। शाम का जंगल। नागिन तेजी से उसी पेड़ की ओर आती हुई। नागिन घबराकर बोली, नाग, कहाँ हो तुम? वहाँ सिर्फ टूटी पत्तियां थीं और मिट्टी पर संघर्ष के निशान। नागिन की आंखों से आंसू बह निकले। तुम मुझसे वादा करके गए थे कि मुझे अकेला नहीं छोड़ोगे। जंगल का एक बूढ़ा कछुआ नागिन से बात करता कछुआ बोला, बेटी, एक लालची सपेरा आज यहाँ आया था। नागिन की आंखों में दर्द भर गया। तो यही था जिसने मेरा सब कुछ छीन लिया। लेकिन उसी पल उसका दर्द आग में बदल गया। रात का जंगल। नागिन पीपल के पेड़ के नीचे सिर झुकाए। नागिन बोली, मैं तुम्हारे प्रेम को मिटने नहीं दूंगी। मैं उसे सजा दूंगी, पर अपने तरीके से। उसने बदले की कसम ली, पर किसी की जान लेने के लिए नहीं, बल्कि सच सामने लाने के लिए। सुबह का गांव। सपेरा खुश होकर लोगों को दिखावा कर रहा है। सपेरा हंसते हुए बोला, आज तो मेरी किस्मत चमक गई। नागिन छुपकर सब देख रही थी। उसने सपेरे के पीछे पीछे जाना शुरू किया। सपेरा अकेला रास्ते से गुजर रहा है। नागिन दूर से दिखाई देती है। नागिन धीरे से फुसफुसाई, लालच हमेशा इंसान को अंधा कर देता है। वह जानबूझकर सपेरे के सामने आई और फिर धीरे धीरे जंगल की ओर बढ़ने लगी। सपेरा लालच में उसके पीछे चल पड़ा। पुराना उजड़ा हुआ मंदिर, चारों तरफ सन्नाटा। नागिन उसे उसी पीपल के पेड़ के पास ले आई। सपेरा रुककर बोला, यहीं क्यों लाई मुझे? तभी पेड़ की डालियों से हवा चली और उसी जगह की खामोशी सपेरे के दिल में डर भरने लगी। नागिन सामने आई। यहीं तुमने मेरे प्रेम को तोड़ा था। नागिन बोली, मैं तुम्हें मारने नहीं आई हूँ। मैं चाहती हूँ कि तुम्हें हर रात वही चीखें सुनाई दें जो मेरे दिल में है। सपेरे के चेहरे पर डर फैल गया। मुझे माफ कर दो गांव वाले इकट्ठा, सपेरा सच बता रहा है। सपेरा रोते हुए बोला, मैंने लालच में बहुत बड़ा पाप किया। गांव वालों ने उसका दिखावा और झूठ सबके सामने उजागर कर दिया। उसकी इज्जत, उसका घमंड, सब उसी दिन खत्म हो गया। यही था नागिन का बदला। रात का पीपल का पेड़, शांत जंगल, अकेली नागिन। नागिन आसमान की ओर देखकर बोली, देखा नाग, मैंने बदला नहीं लिया, मैंने सच को जीतने दिया। हल्की हवा चली। नागिन मुस्कुरा दी, मेरा प्रेम आज भी जिंदा है। और जंगल फिर से शांत हो गया। सच्चा प्रेम बदले से नहीं, सच से लड़ता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ ये कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और इसी के साथ अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाएँ। और इसी के साथ आप अपने परिवार का ख्याल रखिए और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय, टेक केयर।